दिखाते हैं टर्मिनल बनाने का। ये टर्मिनल बन रहे हैं, ये टर्मिनल बन रहे हैं। पोल लाइव आपको ये मनाजर दिखा रहे हैं। जी हाँ, ये बैटरियां बना रहे हैं। ये भी बैटरी अभी मुकम्मल तैयार हुई है, इसको भी हमने बनाया है। ये बैटरी बनाई है 23 प्लेट की बैटरी, देसी बैटरी बनाई है। एक ये बनाई है, एक ये बैटरी बनाई है। इसको बैटरी को आपको दिखाते हैं। देखो, ये नई प्लेट है, सेपरेटर, हर चीज मुकम्मल। धोखे वाली चीज इंशाल्लाह नहीं होगी। पुरानी प्लेट, पुराना सेपरेटर, कोई चीज भी नहीं है। नई बैटरी बन रही है मुकम्मल। ये अभी फिट करते हैं और आगे भी आपको दिखाते हैं। ये बनी हुई पड़ी है, ये हमने तैयार की है अभी। ये एक ये 23 प्लेट की बैटरी है, एक ये 23 प्लेट की बैटरी है। ये हमने आज अभी तैयार की है 4 बैटरियां, 200 वाली है 23 प्लेट की। और ये बैटरियां अभी बना रहे हैं, ये हमारे लड़के बैठे हुए हैं। ये बैटरियां खोली हुए हैं हमने। ये ये तकरीबन 10-11 बैटरियां हैं। 180 ये पड़ी है, ये 230 की पड़ी है, 150 की पड़ी है, 100 की पड़ी है। ये पड़ी है, सब बैटरियां बनाते हैं। जो भी बैटरी होगी इंशाल्लाह हम बनाते हैं खुद। ये बैटरियां मुकम्मल बन रही हैं। ये बैटरियां खुली हुई हैं। ये लड़के बैठ रहे हैं, ये बना रहे हैं। यासिर कैसे करना पे है? नक्की में देना पे है। अच्छा, कितना अर्थ दी गई काम करे ना? हाँ, 12 साल ठीक है बैटरी बना रहे हैं। हाँ, अरे तो काम जारी रहना है। बैटरी वाला हाँ। दाल कितनी 12 महीने काम लगा ही लगातार, सर्दियां डाला है, ये काम चलना ही चलना है। दाल कितनी बैटरियां बनाने आओ? दाल जे आ दो तो बड़ा करे हो। बात दूसरी वाले बात अड्डा बनाने आओ। दूसरी वाले बात अड्डा बनाने आओ। अच्छा, ठीक है। कितनी वाले बातें आओ? 3 वाला यार। अच्छा, यार कैसे करना पे है? ये नक्की में देने पास चल देखो बताओ बात। बैटरी है यार। हाँ, छोटी प्लेट है। हाँ खाली। हाँ ठीक है। असल कारीगर इंजीनियर ने डिटन है नक्का एक लेना पे है। इस यार तेज प्रोसेस नाले दाड़ ने विच 1800 प्लेट न नक्का बदेने। एक प्लेट न नक्का ऐसी यार दो बैटरी मरनी दो 12 के बाद ये काम तेजी से होगा। हाँ, बटा काम तेजी के बाद काम ही नहीं थी ना बात काम नहीं निकलना ना। ना ना ठीक है, लगे रहो। अल्लाह खैर करे रही। ये बैटरियां खुलियां पईयां, ये पीछे ये बैटरियां सारियां, ये बैटरियां वाला मुकम्मल प्रोसेस। शोबी और एडी देखो तेरे थई थंबनेल ना फोटो गिन दो। ओए निद्रा एडी देखो है सारे। बस ठीक है। ये बैटरियां बन रही हैं, ये भी बनने के लिए आई हुई है। ये बैटरियां, इस बैटरी के अभी ये राड मुकम्मल गर्म हो गए हैं। अभी इसकी लीकिंग बनाते हैं बैटरी की। ये बना रहे हैं। ये बैटरियां भी हमारे पास बनने के लिए आई हुई हैं, ये वाली। ये भी बनाते हैं। ये गोल्ड बैटरी 1523 प्लेट की बैटरी, इसको भी बनाते हैं इंशाल्लाह। बनाने की वीडियो भी हम इंशाल्लाह शेयर करते होते हैं आपके साथ। ये अभी बैटरियां बन रही हैं। ये वालियां, ये आज की बैटरियां खोल के हमने रखी हुई हैं। ये इंशाल्लाह आज नक्कों का प्रोसेस मुकम्मल होगा, सुबह इंशाल्लाह ये फिटिंग करेंगे। जैसा कि ये बैटरियां फिटिंग हो रही हैं। ये बैटरियां फिटिंग हो रही हैं। हमारे पास बैटरियां आती हैं इस तरह की, बिल्कुल ही गली सड़ी हुई बैटरी। ये इंशाल्लाह हम खुद नई तैयार करके रिपेयर करते हैं। ये अभी ट्यूबलर बैटरी बनी हुई है, ट्यूबलर। ये हमारे पंजाब में इंशाल्लाह चैलेंज है, कोई भी इस तरह की ट्यूबलर बैटरी मुकम्मल बड़ी प्लेटों वाली कोई भी नहीं तैयार करता। इंशाल्लाह
हम बैटरी ये तैयार करते हैं। जी दोस्तों, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 0303 34V007। जिस किसी भाई को भी मालूमात चाहिए हो बैटरियों के मुतालिक, कोई कमेंट्स वगैरह में हमें ना करे। हमारा डायरेक्ट नंबर है 0303 34V007। इंशाल्लाह हमारे पास वो जिस भाई की भी कॉल आएगी, आती हैं, सऊदी अरब से भी आती हैं, कराची से भी आती हैं, इंशाल्लाह जो भी हमें सीधा मशवरा होता है भाई जान को देते हैं। आप भी कॉल कर सकते हो, कॉल करके जो भी आपका मसला हो हम इंशाल्लाह आपको हल करके देंगे फोन पर ही। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। अल्लाह हाफिज।